हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में बिल्कुल ठीक होंगे। आप सब की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का कुक विद आलिया के किचन में। तो चलिए आज की एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने ये देखिए एक पैन में पानी गर्म कर लिया है। 2 कप हमने पानी लिया है। ये देखिए 3 मीडियम साइज़ के हमने प्याज लिए हैं, बारीक बारीक कट कर लिया है। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, ये देखिए सब चीज़ों को हमने पानी में बॉईल करने रख दिया है। हमने इसमें 10 से 12 बादाम और 10 से 12 काजू भी ऐड कर दिए हैं। बहुत ही डिलीशियस सी और यम्मी सी रेसिपी आज आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। ये देखिए हमने ये सब चीज़ें बॉईल कर ली हैं। तो अभी हम ये देखिए एक मिक्सी के जार में लेकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए आपके मिक्सी के जार में एक ही बार में सारा मिक्सचर आ जाए तो आप एक ही बार में पीस लें। ये देखिए पानी इसका कम ही रखें आप लोग। ये देखिए अभी हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। ठंडा होने पर आप इसे ग्राइंड कर लें। जब हल्का सा ठंडा होने लगे तो हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसका एक पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। हमने ज़्यादा इसका फ़ाइन पेस्ट नहीं बनाया है, हमने इसे दरदरा सा ही रखा है। अभी हम इसे रख देते हैं साइड में और एक टॉप में या कढ़ाई में आप ऑयल गरम कर लें। 1 कप ऑयल ले लिया है हमने। इसमें हम तेज़पत्ता ऐड कर देंगे, कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, ज़ीरा, 3 हरी वाली इलायची और ये देखिए 3 हमने लौंग ले ली हैं, 1 मोटी इलायची ले ली है। और इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है या तड़कने देना है। ये देखिए अभी हम डायरेक्ट इसके अंदर हमने चिकन ले लिया है 1 kg, 1 किलो हमने चिकन ले लिया है। अभी हम वो इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए चिकन को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है ऑयल में। अभी हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है इसमें, ना ही कोई मसाले, ना कोई नमक और ना ही जो हमने ग्रेवी पीस कर रखी है वो भी हमें इसमें ऐड नहीं करनी है। अभी थोड़ी देर बाद हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हम ये फ्राई कर लेंगे। इसका लगभग एक कलर चेंज हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है हाई फ्लेम के ऊपर। ये देखिए हाई फ्लेम पर हमने इसे फ्राई कर लिया है बहुत अच्छे से। ये देखिए कितने बढ़िया सा कलर आ चुका है इसके ऊपर। इसमें कोई भी स्मेल वगैरह अब बिल्कुल भी नहीं रहेगी। ये देखिए चिकन को हमने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है ऑयल में। देख लीजिए आप कितना बढ़िया सा इसके ऊपर एक हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो अभी हमने जो ग्रेवी ये देखिए पीस कर रखी थी, ग्राइंड करी थी, मिक्सचर हमने जो बॉइल्ड करा था उसकी हमने ग्रेवी रेडी करी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए सारी ग्रेवी हमने इसमें ऐड कर दी है। अभी बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है चिकन में, बहुत अच्छे से ये देखिए सेट कर देंगे। अभी हमने गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर रखा है। ये देखिए बहुत अच्छे से सारी ग्रेवी पकनी स्टार्ट हो गई है। तो अभी हम इसमें 1 टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर और 1 टेबल स्पून वाइट पेपर पाउडर ऐड कर देंगे, यानी कि दखनी मिर्च का पाउडर। बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी। ये देखिए अभी हमने इसमें 3 टेबल स्पून दही ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बहुत ही खाने में लाजवाब और टेस्टी लगती है ये रेसिपी जो आज हम बना रहे हैं, आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। भूनते भूनते ये देखिए कितने बढ़िया सा इसके ऊपर एक कलर आ चुका है। अभी हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने अभी तक नहीं ऐड करा था इसमें। ये देखिए नमक ऐड करेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें। हमने 1 टीस्पून नमक ऐड कर दिया है इसमें। अभी हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। ये देखिए बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है हमने इसमें। और अभी हम इसमें मखाने ऐड कर देंगे। मखानों को हमें फ्राई वगैरह कुछ नहीं करना है, ना ही भूनना है, बस हमें इसी ग्रेवी में इसे भी पकाना है। तो हमारा मखनी चिकन बिल्कुल बनकर रेडी हो रहा है। ये देखिए आज हम आप लोगों के साथ चिकन मखनी की रेसिपी शेयर कर रहे हैं जो कि बहुत ही टेस्टी लाजवाब लगती है। आप इसे नान, पराठा या फिर राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं और अपनी फैमिली के साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अभी हम इसमें 1 टीस्पून के लगभग बटर ऐड कर देंगे और थोड़ी सी हम इसमें फ्रेश मलाई ऐड करेंगे। ये देखिए ये फ्रेश दूध की मलाई है
आप चाहें तो इसमें क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल मखनी सी ग्रेवी हमारी बनकर रेडी है। अभी हमने इसमें बारीक हरा धनिया काट कर ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर देंगे। लीजिए हमारा मखनी चिकन बिल्कुल बनकर रेडी है, एकदम न्यू स्टाइल में। अगर आज आप लोगों को हमारी आज की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर दीजिएगा। कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी, चिकन मखनी की रेसिपी। तो ये देखिए हमने इसे इस तरह से सर्व कर लिया है। अभी मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कि कितना जूसी और टेम्पटिंग बनकर रेडी हुआ है हमारा चिकन मखनी। ये देखिए अंदर से भी वाव कितना जूसी और डिलीशियस बनकर रेडी हुआ है। अब आप लोग भी इस रेसिपी को जल्दी से ट्राई करें, अपनी फैमिली के साथ बनाकर इंजॉय करें। और यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।